إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سورة البقرة کی آیت نمبر 104 یعنی 13واں رکوع انشاءاللہ ہم شروع کریں گے آج یا ایہا الذین آمنو اے وہ لوگو جو کہ ایمان لے کر آئے ہو لا تقولوا راعنا مت کہو راعنا وقول انظرنا بلکہ کہا کرو انظرنا راعنا عربی میں کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی کوئی بات ارشاد فرمایا کرتے تھے صحابہ کرام علی مرضوان سے ان کو بات سمجھ نہیں آتی تھی تو وہ کہتے تھے راعنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رعایت فرمائیے یعنی بات کو دوبارہ آپ ریپیٹ کریں تاکہ ہمیں بات سمجھ آ جائے وہ کہتے تھے راعنا یا رسول اللہ راعنا یا رسول اللہ اب یہودیوں کی عادت یہ تھی کہ ان کو میں نے بتایا کہ وہ صحیح طرح کے آج کے اعتبار سے اگر ہم سمجھیں جس طرح بھانڈ ہوتے ہیں نا یہ ان کی صورتحال تھی ہر لفظ کو بگاڑنا جیسے کہ ہم نے پہلے بھی ان کی مثالیں جو ہیں وہ پڑھی ہیں سورۃ البقرہ میں جب ان کو کہا گیا کہ آپ کہیں سمعنا و اطعنا ہم نے سنا اور اطاعت اختیار کی تو انہوں نے کہا سمعنا و عصینا ہم نے سنا اور نافرمانی کی اسی طریقے سے ان کو کہا گیا کہ جب وہ اریحا شہر جس کو جیریکو کہتے ہیں انگلش میں وہ فتح ہوگا تو آپ نے کہنا ہے حطتن تو اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا تو انہوں نے حنتتن حنتتن کہنا شروع کر دیا تو اب یہ تیسری مثال ان کی آ رہی ہے کہ یہودی جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دینے کے لیے اس کو بگاڑا کرتے تھے اور کیا کہتے تھے راعینا رائی ای کو لمبا کر دیتے تھے راعینا یا رسول اللہ راعینا کا مطلب ہے اے ہمارے چرواہے تو نعوذ باللہ صحابہ اکرام کی تو یہ نیت نہیں ہوتی تھی اس کو ٹیمپر کرنے کی لیکن وہ صحابہ اکرام علی مردوان کو اذیت پہنچانے کے لیے کہتے تھے تم تو اپنے پیغمبر کو کہتے ہو رائینا ٹھیک ہے اور یا پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہوتے تھے تو وہ بھی کہتے تھے رائینا اور اگر کسی صحابی کو یہ بات سمجھ آئی کہ یہ تو لفظ کو بگاڑ رہے ہیں اور انہوں نے اس کو ٹوک دیا تو کہتے تھے آپ اپنے کان صاف کروائیں ہم تو کہہ رہے ہیں رائینا آپ کے سننے میں فرق لگا لیکن وہ در حقیقت کیا کرتے تھے اس کو بگاڑتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر صحابہ کرام علیہ رضوان کو فرمایا کہ آپ نے یہ لفظ ہی کہنا چھوڑ دیں اور آپ یہ کہیں وقول انظرنا تم یہ کہا کرو کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا انتظار فرمائیں یا ہم پر نظر فرمائیں دوبارہ سے بات کو ارشاد فرمائیں واسمعوا اور پہلے ہی بات غور سے سن لیا کرو تاکہ دوبارہ ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے وللکافرین عذاب علیم اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے یعنی وہ لوگ کہ جو جان بوجھ کر ان چیزوں کو بگاڑتے ہیں تو اس اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ادنا سی گستاخی کرنا بھی چاہے اس میں نیت نہ ہو وہ انسان کو کفر کی طرف لے جا سکتی ہے تو گستاخانہ عبارتوں کے اوپر تاویل نہیں کی جائے گی اگر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہے تو اب اس میں تاویل نہیں کریں گے بلکہ اس بندے کو کہا جائے گا کہ بھئی آپ توبہ کریں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں بھی فرمایا ہے
ला तरफाउ अस्वातकुम फौका सौत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से भी आवाज बुलंद ना करो वरना तुम्हारे आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे और तुम्हें खबर तक नहीं होगी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से आवाज को बुलंद करना यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी है। जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुकाबले में, आपके इरशाद के मुकाबले में किसी और बंदे की बात को अहमियत देगा तो वो शख्स भी गुस्ताखे रसूल के जुमरे में ही शामिल होगा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आवाज बुलंद करना कुफर है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर किसी दूसरे की बात को तरजीह देना भी बदरजा ओला कुफर है। मा यवद्दुल्लज़ीन कफरू मिन अहलिल किताब, नहीं पसंद करते काफिर लोग जो कि अहले किताब में से हैं यानी यहूदी और ईसाई, वलल मुशरिकीन और ना ही मुशरिक लोग, अन युनज़्ज़ला अलैकुम मिन खैरिम मिन रब्बिकुम, कि तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से कोई खैर वाली चीज नाजिल हो यानी कुरान पाक। ये जो आयात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होती थी, सहाबाए किराम अली रिज़वान तो इससे खुश होते थे लेकिन यहूदी जो है बिलखसूस वो जेलस होते थे कि ये आखिरी पैगंबर जो है ये बनू इस्माइल में क्यों आ गए, इनको तो आना चाहिए था बनी इसराइल में, पहले भी 1400 साल तक नबूवत जो है वो बनी इसराइल में रही तो ये नबी बनू इस्माइल में क्यों आए। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इनकी कभी ख्वाहिश नहीं है कि तुम पर नाजिल हो खैर, अल्लाह ताला की आयात तुम पर नाजिल हो यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकजात पर, और ना मुशरिक इस बात से खुश है। लेकिन अल्लाह का रूल क्या है, वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, और अल्लाह ताला खास फरमा लेता है अपनी रहमत के लिए जिसको चाहता है। अब ये टोटली अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी है कि वो किसको नबूवत का ताज पहनाए और किसको अपना दुनिया में रिप्रेजेंटेटिव बनाए, इसमें किसी बंदे की ख्वाहिश को दखल नहीं है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, और अल्लाह ताला बड़ा फजल फरमाने वाला है। अब 106 नंबर जो आयत आने लगी है ये कुरान पाक की चंद अहम तरीन आयात में से हैं, बल्कि अगर मैं कहूं कि बहुत ज्यादा अहम तरीन आयात में से, क्योंकि इसमें कुरान पाक का जो एक उसलूब है उसको डिस्कस किया गया नासख व मनसूख के हवाले से। एक तो नासख व मनसूख वो है कि जो पुरानी शरीयतों और शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हुआ, जैसा कि यहूदियों के लिए जो है वो ऊंट का गोश्त नहीं खाते थे, हमारे लिए ऊंट का गोश्त खाने की इजाजत दे दी गई। इसी तरीके से यहूदो नसारा के लिए ये था कि वो अपने जो टेंपल्स थे उनके जो गिरजे बने हुए थे कलीसा, उनसे बाहर नमाज नहीं पढ़ सकते थे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पूरी जमीन को पाक कर दिया गया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो 5 बुखारी की हदीस के मुताबिक और मुस्लिम शरीफ की हदीस के मुताबिक 6 ऐसी खसूसियात दी गई जो किसी और नबी को नहीं दी गई, उनमें से एक खसूसियत यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए पूरी जमीन को पाक कर दिया गया, जो चाहे जहां पर चाहे नमाज अदा कर सकता है। तो एक तो नासख व मनसूख इस एतबार से चल रहा है, और दूसरा नासख व मनसूख वो है जो कुरान पाक के अंदर मौजूद है। कुरान पाक में भी ऐसी आयात मौजूद हैं कि जिन की तलावत तो अभी कुरान में बाकी है लेकिन उनका हुक्म बाकी नहीं रहा, उन आयात को मंसूख कर दिया गया। जिनमें से शाह वलीउल्लाह देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी शोरा आफाक तसनीफ जो है अल-फौज़ुल कबीर, जिसमें उन्होंने कुरान पाक की तफसीर के उसूल बयान किए हैं, उसमें उन्होंने 5 आयात का तो जिक्र किया है कि ये आयात कुरान पाक की मंसूख है और इन आयात को इन आयात ने मंसूख किया। उसकी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बाकी लोगों के नजदीक बहुत ज्यादा है लेकिन जो यूनानिमसली एग्रीड है वो ये 5 है। उनमें से एक मैं मिसाल के लिए बताता हूं आपको कि जो अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक में इस चीज का हुक्म फरमाया कि जब भी कोई शख्स मरने लगे तो मरने से पहले वो वसीयत लिखवा दे अपने घर वालों के लिए कि उसके मरने के बाद कितना माल उसके बच्चों को दिया जाएगा, कितना उसके मां बाप को, कितना बीवी को, इस तरीके से। ये सूरतुल बकरा में जिक्र आएगा इसका। और इस आयत को, इन आयत को मंसूख किया है सूरतुल निसा की उन आयत ने जिसमें यह हुक्म आया कि विरासत का कानून बता दिया गया कि जो शख्स मर जाएगा उसके मरने के बाद इस तरीके से विरासत तकसीम होगी,
बेटे को डबल मिलेगा, बेटी को हाफ मिलेगा, बीवी को 1/8 मिलेगा, वो पूरी डिटेल है सूरतुन निसा के अंदर। तो जब वो आयात नाजुल हुई तो उससे जो आयत वसीयत थी, जो वसीयत वाली आयात थी, वो मनसूख हो गई, लेकिन दोनों की तलावत अभी कुरान में मौजूद है। तो अब उस चीज को एड्रेस किया जा रहा है, मा ननसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिन मिनहा, हम जो भी आयत मनसूख कर देते हैं या उस आयत को भुला देते हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई आयत दी गई और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भुला दी गई या आयत मनसूख कर दी गई, नअति बिखैरिन मिनहा औ मिसलिहा, तो हम उससे बेहतर ले आएंगे या उसकी मिसल ले आएंगे। अब इस मामले में कि उसके बेहतर ले आएंगे या मिसल ले आएंगे, तो अब इसमें दो चीजें हो सकती हैं। एक तो यह है कि उससे बेहतर या उसके मिसल आयत ले आएंगे और वो कुरान पाक में मौजूद होगी, या अल्लाह ताला का हुक्म आ जाएगा। और जाहिर है कि हुक्म के मेन दो सोर्स हैं, कुरान और सुन्नत। जैसा कि रजम की जो आयत है, इसके बारे में आजकल बड़ा फितना खड़ा है, किया हुआ है मुनकरीन हदीस ने, वो कहते हैं जी कुरान पाक में जानी और जानिया की जो सजा आई है वो 100 कोड़े हैं सूरत नूर के अंदर, और ये जो रजम की सजा आई है सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर, ये कुरान पाक से टकराती है। क्योंकि कुरान पाक में तो है कि जो जना करेगा उसको 100 कोड़े लगाए जाएंगे। कुरान पाक इस चीज की तफरीक नहीं करता कि वो शादीशुदा मर्द है या गैर शादीशुदा, लेकिन हदीस शरीफ में ये डिटेल आती है कि जो शादीशुदा है उसको संसार किया जाएगा, यानी जमीन में गाड़ के उसको पत्थर मार के हलाक किया जाएगा, इसलिए कि उसकी इस सजा की सख्ती इसलिए भी जस्टिफाई है कि वो शख्स शादीशुदा है, उसके पास हलाल रास्ता मौजूद था अपनी शहवत की तस्कीन का, लेकिन उसने जानबूझकर हराम को इख्तियार किया। जबकि दूसरी तरफ जो गैर शादीशुदा है उसके लिए सजा यह है कि उसको 100 कोड़े लगाए जाएंगे, और 100 कोड़े भी कोई छोटी सजा नहीं, इसमें बाज़ का डेथ भी हो जाती है अगर ये फिजिकली इसको प्रैक्टिस किया जाए इस सजा को। तो मुनकरीन हदीस का यह कहना है कि कुरान पाक में तो 100 कोड़ों का जिक्र है, रजम की सजा का जिक्र ही नहीं है। तो रजम की जो आयात है वो सही बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है कि वो आयात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजल की गई और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भुला दी गई, उनकी तलावत जो है वो मंसूख कर दी गई, उनको मुसहफ में भी शामिल नहीं किया गया। और ये जो मसला है इससे कुरान पाक की हिफाजत में फर्क नहीं आता। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून से मुराद वो कुरान, वो मुसहफ है जो हमारे पास इस वक्त मौजूद है। और इस कुरान की वाहिद अथेंटिसिटी जो है वो इजमाए उम्मत है, उम्मत के इजमा ने इसको नकल किया है। हमारे सामने तो कुरान नाजिल नहीं हुआ, पूरी उम्मत तवातर के साथ इस इजमा को नकल करती आ रही है। अच्छा, अब उम्मत का ही इजमा इस बात पे कि रजम की आयात थी, लेकिन अब वो मुसहफ में मौजूद नहीं है, वो अल्लाह ताला की मर्जी से ही इस मुसहफ में मौजूद नहीं है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भुला दी गई या उनको मनसूख कर दिया गया, उनकी तलावत भी फिर मनसूख कर दी गई। क्योंकि अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों गुरु हमारे सब कॉन्टिनेंट में, बरेलवी, देवबंदी और अहले हदीस, और अहले जो तशियो हैं असनाशरी जो कहलाते हैं, वो भी इस पर मुत्तफिक हैं कि शादीशुदा जो है जानी उसकी सजा जो है रजम है। जब मुसलमानों के दोनों बड़े गुरु जो मुसलमान होने का और हक पे होने का दावा करते हैं, शिया और सुन्नी, उस पर यूनानिमसली एग्रीड है, लिहाजा अब ये इतफाकी मसला हो गया, इजमाई मसला हो गया। इसमें उस चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है कि ये ऐसा मसला है जिसमें उम्मत में कोई इख्तलाफ पाया जाता है। तो ये इजमा का मसला है, बाकी इसकी डिटेल इंशाल्लाह कभी मैं मौका मिला तो मैं डिटेल के साथ अर्ज करूंगा, फिल वक्त इतनी ही तशरीह इसकी काफी है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है हम कोई आयत मनसूख कर दें या भुला दें तो उससे बेहतर ले आएंगे। बेहतर ये नहीं कहा कि बेहतर आयात ले आएंगे या उसकी मिसल ले आएंगे, आयत भी हो सकती है, अल्लाह का हुक्म भी हो सकता है, और हुक्म के दो सोर्स हैं कुरान और सुन्नत। जैसे कि नमाज का हुक्म कुरान में आया है लेकिन उसका तरीका जो है वो सुन्नत के जरिए बताया गया है, और जाहिर है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद तो फैब्रिकेट नहीं की नमाज, अल्लाह ताला ने वही के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई है। तो वही की दो किस्में हैं, इस पर उम्मत मुत्तफिक है, एक वही मतलू है जिसकी तलावत की जाती वो कुरान, और एक वही गैर मतलू है जिसकी तलावत नहीं की जाती, लेकिन वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही खफी की शक्ल में सुन्नत की फॉर्म में जो है अता फरमाई गई है। अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, क्या तुम्हें इस बात का इल्म नहीं है कि अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखता है। ये बड़ी कंक्लूडिंग जो फैक्टर है इसमें,
अला कुल्ली शैइन कदीर, यानी अल्लाह ताला इस चीज पे कुदरत रखता है कि वो अपनी किसी आयत को मनसूख कर दे या उस आयत को बुलाकर उसकी जगह कोई और आयत ले। अल्लाह तबारक व ताला जो है वो किसी चीज का भी पाबंद नहीं है, ये अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी है, वो जो मर्जी करे। तो अगर पिछली शरीयतों में यहूदो नसारा की शरीयतों के अंदर कोई चीजें हराम थी और इस उम्मत के लिए हलाल हुई, जैसा कि माल गनीमत पिछली उम्मतों के लिए हराम था इस उम्मत के लिए हलाल किया गया, या इस तरीके से पहली उम्मतों के लिए कोई चीज हलाल थी और इस उम्मत के लिए हराम की गई, जैसा कि सजदा ताजीमी पहली उम्मतों के लिए हलाल था इस उम्मत में हराम किया गया, तो ये टोटली अल्लाह ताला की अथॉरिटी है कि वो जो चाहे मर्जी करे। तो असल में ये जो सोशल एवोल्यूशन हुई है इंसान की, इंसान ने वक्त के साथ साथ चीजें सीखी हैं, उस एतबार से अहकामात के अंदर भी नरमी आई है और अल्लाह तबारक व ताला ने पिछली शरीयतों से आसान जो मामलात हैं वो हमें अता फरमाए हैं, जिसमें सबसे बड़ी मैंने मिसाल बताई है कि हम दुनिया के किसी भी हिस्से में कुरान पाक नमाज पढ़ सकते हैं। और यहां ये बात भी जिमनन याद रखें कि जो शरीयत का ब्लूप्रिंट है, जो शरीयत का खाका है इब्तदाई, वो सूरह बकरा में कवर हो रहा है। हम देखें कितने अहकामात जो हैं ये अब शुरू होंगे जब ये मुकम्मल होगा हमारा ये बनी इसराइल वाला सिलसिला 14वें रुकू पे जाके, 14 रुकू जब मुकम्मल होंगे उसके बाद फिर, और फिर इसका जो फाइनल जो कंक्लूजन हुआ है वो सूरतुल मायदा के अंदर जाके हुआ है, उसमें तफसीली अहकामात आए हैं और फिर उसी में वो आयत भी नाजिल हुई है, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियमती, आज के दिन हमने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को एज ए दीन एक्सेप्ट कर लिया, उसको पसंद कर लिया। अलम तालम अन्नल्लाह लहु मुल्कु समावाति वल अर्द, क्या तुम ये नहीं जानते कि बेशक अल्लाह ताला ही के लिए है बादशाही आसमानों की और जमीन की, वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलीयिन वला नसीर, और अल्लाह के अलावा ना तो कोई तुम्हारा मददगार है और ना ही तुम्हारा कोई दोस्त है। वली दोस्त के लिए भी इस्तेमाल होता है मददगार के लिए, और नसीर जो है ये मददगार के लिए, यानी हकीकी दोस्त और हकीकी मददगार अल्लाह है। हाँ, अल्लाह ताला इंसान अल्लाह ताला के रेफरेंस से किसी के साथ दोस्ती रख सकता है, जैसे सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है कि मोमिन की तीन निशानियां हैं, उसने ईमान की हिलावत चख ली, ये किताबुल ईमान चैप्टर में, जिसमें तीन निशानियां मौजूद होंगी। नंबर एक, अल्लाह और उसका रसूल उसको सबसे बढ़कर महबूब हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब लोगों में बढ़ के। दूसरी चीज, दोस्ती भी अल्लाह के लिए और दुश्मनी भी अल्लाह के लिए। ये वही चीज आ रही है कि अल्लाह के अलावा ना कोई दोस्त ना कोई मददगार, लेकिन अल्लाह के रेफरेंस से हो सकता है। और तीसरी चीज फरमाई कि कुफर की तरफ लौटना इतना ही मुश्किल हो जितना जिंदा आग में जलाया जाना। इंसान आग में जलने के लिए तैयार हो जाए कभी ऐसा मौका आए, लेकिन दीन ना छोड़े। अम तुरीदून अन तसअलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन कब्ल, ऐ मुसलमानों, क्या तुम ये चाहते हो कि अपने रसूल से वैसे सवाल पूछो जैसा कि मूसा अलैहिस्सलाम से पहले पूछे गए थे। अब मूसा अलैहिस्सलाम को तंग करने के लिए कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते थे, एक तो उनको यहां तक डिमांड की गई कि हम अल्लाह ताला को सामने देखना चाहते हैं, तो फिर बिजली की कड़क ने उनको आग घेरा और वो वहीं पर हलाक हुए, फिर अल्लाह ताला ने उनको दोबारा जिंदगी दी और उनकी तौबा को कबूल किया। तो ये मुसलमानों को कहा जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई ठट्टा मजाक वाला मामला ना करो। ये उसी कॉन्टेक्स्ट में चल रहा है, इसमें काफी डिटेल भी मौजूद है लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान, और जो कोई बदल लेता है कुफर को ईमान से, ईमान दे के कुफर ले लेता है, फकद बल्ला सवा असबील, तो बेशक वो भटक गया सीधे रास्ते से। यानी जिस शख्स ने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो दीन के मामलात हैं उसमें मजाक किया या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करने के लिए क्वेश्चंस किए, मकसद सीखना नहीं है बल्कि टांट करना है, ये काफी डिटेल आगे आएगी कुरान पाक में कि ऐसा किया जाता था। तो मुसलमानों को कहा जा रहा है कि आप इस उसलूब से बचें। और काफिर क्या कहते थे, ये नबी मोर्जे क्यों नहीं दिखाता जिस तरह के मोर्जे ईसा अलैहिस्सलाम को दिए गए, मूसा अलैहिस्सलाम को दिए गए, ये हमें पढ़ पढ़ के सुनाता है, तो उस तरह के मोर्जे इस नबी को क्यों नहीं दिए गए। उस सूरतुल अनाम में इसकी डिटेल आएगी। फिर वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब, और अहले किताब तो बहुत ज्यादा यह ख्वाहिश करते हैं,
لو يردونكم من بعد ایمانکم کفارا کہ کسی طریقے سے تمہیں مومن ہونے کے بعد دوبارہ سے کافر کر دیں. اور یہ وہ محاورہ بھی اردو میں بولا جاتا ہے کہ جس بلی کی دم کٹ جائے نا اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ساری بلیوں کی دم کٹ جائے تاکہ وہ نظر نہ آئے کہ یہ کوئی نمایاں ہے. اب ظاہر ہے کہ لوگ تیزی سے ایمان قبول کر رہے ہیں اور یہودیوں کی وہ جو ایک وہاں پر اثر و رسوخ بنا ہوا تھا مدینے کے اندر وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈسٹرب ہو رہی تھی. تو اب یہ چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے مسلمان بھی ریورٹ ہو کے کنورٹ ہو جائیں یہودیت کے اندر یا عیسائیت کے اندر, اس طریقے سے روب بیٹھ جائے گا مسلمانوں کے اوپر یہودیوں کا. تو وہ یہ چاہتے تھے کہ مسلمان جو ہیں وہ کفر کی طرف آ جائیں. اور اس کی وجہ کیا تھی؟ حسدم من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق, ان کے دلوں کے اندر جو حسد موجود ہے اس حسد کی وجہ سے جبکہ ان پر واضح ہو چکا ہے حق. تو حسد ان کے دلوں کے اندر کیا تھا؟ وہی جو میں بار بار ایڈریس کر چکا ہوں کہ یہ وہ خواہش کرتے تھے کہ یہ نبوت کا تاج جو ہے ختم نبوت کا تاج یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے کسی بنی اسرائیل کے بندے کے اوپر کیوں نہیں رکھا گیا؟ جب 70,000 کے قریب انبیاء اکرام بنی اسرائیل میں آئے ہیں تو آخری نبی بھی جو تھے ان کو بھی بنی اسرائیل میں ہی آنا چاہیے تھا, بنو اسماعیل میں نہیں آنا چاہیے تھا. تو وہ حسد کرتے تھے اس معاملے میں. حالانکہ من بعد ما تبین لهم الحق, اس چیز کے باوجود کہ ان کے اوپر حق جو ہے وہ کھل چکا تھا. ظاہرہ تورات کے اندر میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ جو تورات کے اندر اس وقت بھی جو اس کا جو کتاب الاستثناء ہے جس کو ڈیوٹرانومی کہتے ہیں اس کی آیت نمبر 18 کے اندر یہ بات موجود ہے کہ موسیٰ علیہ السلام میں تیرے جو امتی ہیں ان کے بھائیوں میں سے یعنی بنی اسرائیل کے بھائیوں بنو اسماعیل میں سے ایک پیغمبر تیری مانند اٹھاؤں گا اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا اور پھر آگے اور وہ اپنی خواہش نفس سے کچھ نہیں کہے گا مگر جو میں اس کو وہی کروں گا جو قرآن میں بھی ہے ما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. اور پھر 19 نمبر آیت میں یہ ہے کہ جو کوئی اس نبی پر ایمان نہیں لائے گا میں اس سے پھر بدلہ لوں گا. اور بدلہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت سے یہودیوں کو ذلیل کیا اور ان کی ذلت جو ہے 1927 تک تو بالکل کیٹاگوریکل جاری رہی. اب جا کے ان کے کہیں پاؤں جمنے شروع ہیں. لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ جب دجال والا معاملہ ہوگا عیسیٰ علیہ السلام اور سیدنا مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا رحمت اللہ علیہ جب آئیں گے تو اللہ تعالیٰ یہودیوں کو ذلیل کرے گا ان کے ہاتھوں سے. تو حسد من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق, تو اب مسلمانوں کو کیا کہا جا رہا ہے؟ فاعفو واصفحو, ان کو معاف کرتے رہو اور ان سے صرف نظر کرتے رہو, ان کو ڈھیل دیتے رہو. مطلب اپنے آپ کو اس چیز کے اوپر فکس نہ کرو کہ اب یہ یہودی جو ہے یہ تو اہل کتاب ہیں, یہ تو تورات پڑھتے ہیں, ان کو تو ایمان لے آنا چاہیے. اپنا ٹائم ان کے اوپر خرچ کرنے کی بجائے وہ تو پہلے ہی حسد کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اہم ممکن ہے کہ وہ جو ہیں کہ جو سوئے ہوئے ہیں نا جی بیچ میں, ساتھ والے کی ذمہ داری ہے کہ ان کو اٹھائیں. واللہ یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم یہاں ہیں اور یہاں پہ سوئے رہے ہیں. یہ جو چیزیں ایڈریس ہو رہی ہیں نا یہ آپ کو شاید پھر بعد میں یہاں ایڈریس نہ کروں, جب یہ آیات گزر گئی تو پھر گزر گئی. لہٰذا شیطان کی پوری کوشش ہے کہ سلایا جائے. تو مجھے حیرانگی ہے کہ یہ سردیوں کی راتیں ہیں, پوری رات پڑی ہوئی ہے, تھک جاتا ہے بندہ سو سو کے, اتنی لمبی رات ہے, کمر دکھنے لگ پڑتی ہے گرمیوں کے ساتھ اگر کمپیئر کریں, اور ابھی ہمیں نیند آنی شروع ہو جائے تو میرے خیال ہے شرم کا مقام ہے ہمارے لیے. تو فرمایا جا رہا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ماننے والوں آپ لوگ ان سے درگزر کرو اور صرف نظر کرتے رہو, حتی یاتی اللہ بامری, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا حکم لے آئے. یعنی ایک وقت آئے گا کہ مسلمانوں کو یہ اجازت دی جائے گی کہ وہ یہودیوں کے ساتھ بھی قتال کریں گے, جیسا کہ ہوا تھا پھر غزوہ خیبر کے موقع پر. اور پھر اس کے بعد ایک چینج شروع ہوئی, پھر یہودیوں کو بھی جو ہے وہ مقابلے پہ آ کے تو ان کو ختم کیا گیا وہاں سے. تو یہ جو یہودی ڈورمنٹ پوزیشن میں موجود ہیں ان کو چھیڑنے کی بجائے ابھی کتنے زیادہ اور دشمن موجود ہیں. اور آپ کو پتا ہے مساک مدینہ کا بھی ایک معاہدہ ہو چکا تھا یہودیوں کے ساتھ, اور مسلمانوں کو پتا چلتا تھا کہ یہودی اندر سے شرارت کرتے ہیں, لیکن اگر یہودیوں کو بھی اپنے خلاف کر لیا جاتا تو ابھی تو پاؤں مسلمانوں کے مضبوط نہیں جمے تھے مدینے میں, تو مدینے میں ہی فتنہ کھڑا ہو جاتا. تو یہودیوں کے بارے میں کہا گیا کہ صرف نظر کرو, یہ جس طرح کر رہے ہیں ان کو کرنے دو, ہے تو یہ بز دل ہیں, کھل کے سامنے نہیں آئیں گے, لہذا ان سے صرف نظر کرو. حتی یاتی اللہ بامری, یہاں تک کہ اللہ اپنا امر لے آئے. پھر وہ 7 ہجری کے اندر غزوہ خیبر کے مطلب موقع پر صلح حدیبیہ سے واپسی پر
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ भी फिर बदला लिया और सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों पर अल्लाह तबारक व तआला ने ग़ज़वे खैबर की फतह नसीब फरमाई। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़काह, और नमाज को कायम करो और ज़कात अदा किया करो। नमाज कायम करना क्या है कि नमाज को सुन्नत तरीके पे अदा करना और फिर नमाज के जो लवाजमात हैं उनका भी ख्याल करना और नमाज पढ़ने के बाद नमाज में जो अल्लाह से किए हुए अहद हैं उनकी पासदारी करना। ये नहीं कि नमाज पढ़ के निकले हैं तो दूध में पानी मिला रहे हैं और बेईमानी कर रहे हैं, नहीं। नमाज कायम उसकी होगी जो वाकई नमाज में जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ अहद किया उसको अपनी प्रैक्टिकल जिंदगी में भी उसको प्रैक्टिस करेगा, एग्जीक्यूट करेगा। इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर, और वो सबसे बड़ी उसमें बात क्या है कि बेशक अल्लाह ताला के इल्म में है, अल्लाह ताला देख रहा है जो कि तुम करते हो। हाँ सॉरी, वमा तुकद्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह, और जो कुछ भी तुम आगे भेजोगे यानी कि जो माल सदका करते हो वो असल में अल्लाह ताला के डिवाइन बैंक के अंदर स्टोर हो जाता है। तो अल्लाह तबारक व ताला के पास जब तुम पहुंचोगे तजिदूहु इंदल्लाह, उसको वहां पर पाओगे। ऐसा नहीं है कि तुमने दुनिया के अंदर माल खर्च किया और आखिरत में इसका कोई अजर नहीं मिलेगा। दुनिया में माल खर्च किया, जब क्यामत वाले दिन अल्लाह के हुजूर पेशी होगी वहां पर वो माल तुम्हें नजर आएगा और वो माल जरिया बनेगा तुम्हारा जन्नत में आला मुकाम हासिल करने का। इन्नल्लाह बिमा तअमलूना बसीर, यकीनन अल्लाह ताला जो कुछ तुम कर रहे हो उसको देख रहा है। तो ये असल में वही मैंने बताया था कि जो असल मोटिव है किसी शख्स का नेकी पर चलने का और गुनाहों से बचने का वो यही है कि इंसान ये तसव्वुर रखे कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। ये ओनली सोर्स है, अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह ताला मेरे हर अमल से वाकिफ है। यही वो जरिया है जिसके जरिए हम गुनाहों से बच सकते हैं और नेकियों पर हमारी इस्तकामत हो सकती है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल बकरा के शुरू में वह बिल आखिरती हम यूकिनून, आखरत पर यकीन के बारे में, बाकी चीजों पर ईमान और आखरत के बारे में फरमाया कि यकीन रखते हैं आखरत के ऊपर। वालेकुम अस्सलाम। अब सातवां यूनिवर्सल ट्रुथ आने लगा है और खुशनसीब हैं वो लोग, मैं उनको मुबारकबाद देता हूं कि जिन्होंने ये सात के साथ यूनिवर्सल ट्रुथ यहां पर सीखे हैं। जो बीच में क्लासों में नहीं आ सके वो उनकी चीजें रह गई, अब उसका वो फाइनल यूनिवर्सल ट्रुथ सातवां आने लगा है। इससे पहले छह यूनिवर्सल ट्रुथ आ चुके हैं बनी इसराइल के, अल्लाह ताला ने वाकयात बयान फरमाने के बाद हर वाक्य के एंड पे कंक्लूड करते हुए इरशाद फरमाया कि अब ये यूनिवर्सल ट्रुथ है अल्लाह के मारुल लास का। तो अब एक और आने लगा है यूनिवर्सल ट्रुथ, उससे पहले उसकी तमहीद। वकालू लन यदखुलुल जन्नता इल्ला मन काना हुदन औ नसारा, और ये यहूदी और ईसाई कहते हैं कि कोई भी जन्नत में नहीं दाखिल होगा जब तक कि वो या यहूदी हो या नसारा में से हो या ईसाई हो। अब आप देखें कि आपस में इनकी कितनी सख्त दुश्मनी थी लेकिन मुसलमानों के खिलाफ ये एक हुए हुए थे। वो आगे आता है कि अगली आयात में आएगा कि यहूदी कहते हैं ईसाइयों की कोई बुनियाद नहीं है, ईसाई कहते हैं यहूदियों की कोई बुनियाद नहीं है, और दोनों किताब भी पढ़ते हैं। आपस में एक दूसरे को काफिर समझते थे लेकिन मुसलमानों के खिलाफ ऐसे मुत्तहिद हुए कि उन्होंने यह कहना शुरू कर दिया नहीं नहीं जी, वकालू लन यदखुलुल जन्नत, वो कहते हैं हरगिज कोई जन्नत में दाखिल नहीं होगा, इल्ला मन काना हुदन औ नसारा, या तो वो यहूदी बन जाए या ईसाई। अब देखें दोनों दोस्तियां गांठ रहे हैं कि यहूदी भी जन्नत में जाएंगे ईसाई भी जाएंगे। तिलका अमानियुहुम, ओह ये कमेंट सुने, अल्लाह ताला फरमाता है ये तो इनकी विशफुल थिंकिंग हैं, ये इनके अपने दिमाग के खराफात हैं। खुश होते रहे, अपने दिमाग में समझते रहे। एक कबूतर जो है वो आंखें बंद करके ये समझे कि बिल्ली गायब हो गई है, बिल्ली तो उसका गला आके दबोच ही लेगी, ठीक है। कबूतर समझता है ना, वो अब बिल्ली को तो गायब नहीं कर सकता, वो कहता है चलो मैं अपनी आंखें बंद कर लूं, तो वो समझता है बिल्ली कोई नहीं है। जैसे छोटे बच्चे भी करते हैं, उनको कहा जाए ना बहू आ गया, वो आंखें बंद कर लेते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तिलका अमानियुहुम, ये इनकी विशफुल थिंकिंग है, ये इनकी अपनी खराफात है, सोचते रहे। उल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे फरमाइए कि लाओ अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। कहां ये लिखा हुआ है तौरात में और कहां लिखा हुआ है ये इंजील के अंदर,
कि जो यहूदी या ईसाई होगा वही जन्नत में जाएगा और कोई नहीं जन्नत में जा सकता। और तौरात और इंजील के अंदर क्या लिखा है वो हम थोड़ा सा यहां पढ़ चुके हैं, जो सूरह बनी इसराइल में मैंने कहा था वो 17 आयात आएंगी, 10 कमांडमेंट्स, 10 अहकामात अल्लाह ताला ने दिए थे। उसमें पहली बात वही थी, वक़ादा रब्बुका अल्ला ताअबुदू इल्ला इय्या, और तुम्हारे रब ने ये बात तय कर दी थी कि मत पूजना किसी को मगर अल्लाह को, एक उसी को। अब यहूदी क्या करते थे, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का बेटा मानते थे, ईसाई सईदना ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में ट्रिनिटी का अकीदा रखते थे, तो असल में तो वो शिर्क कर रहे थे अपने रब के साथ, और फिर ये भी समझते थे कि हम इन नजरियात के साथ जन्नत में जाना हमारा हक है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है जरा दलील पेश करो ना, कहां हमने तौरात में और इंजील में ये बात लिख के दी थी, हमने तो यही बताया था किसी ग्रोह में होने से, अब मैं थोड़ी सी सख्त बात करने लगूं, किसी ग्रोह में होने से की मगफरत नहीं होगी, ये आज हमने भी अपनी शक्ल देखनी है। अगर कोई शख्स बरेलवी बन जाता है और समझता है कि बरेलवी जन्नत में जाएंगे बाकी सारे काफर हैं, या देवबंदी जन्नत में जाएंगे बाकी सारे फारग दोस्त की हैं, या अहले हदीस समझता है कि अहले हदीस जन्नत में जाएंगे बाकी सारे फारग हैं, ये सेम मेंटेलिटी आप देख ले उधर भी चल रही है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि यह क्राइटेरिया नहीं है कि किसी ग्रोह में होने से मगफरत हो जाएगी। अब वो यूनिवर्सल ट्रुथ आने लगा है कि मगफरत कैसे होगी, बला क्यों नहीं, मन असलम वजहहू लिल्लाह वहुवा मुहसिनुन, जिसने भी सर तस्लीम खम कर दिया अल्लाह के सामने और वो मुखलिस नेक भी हुआ, ये क्राइटेरिया है, किसी ग्रोह में होना क्राइटेरिया नहीं है। एक बंदा मुशरिक है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख है, चाहे वो बरेलवी है देवबंदी है अहले हदीस है, निजात नहीं होगी। और एक बंदा मवाहिद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी को अपना इमाम नहीं मानता, चाहे वो पूरी जिंदगी अपने आप को बरेलवी देवबंदी अहले हदीस कहता रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो जन्नत में इंशाल्लाह जाएगा। तो ग्रोहों में होने से मगफरत नहीं होगी, ये यूनिवर्सल ट्रुथ जो है, सातवां यूनिवर्सल ट्रुथ मैं कहता हूं, ये पूरी गुफ्तगू को कंक्लूड कर रहा है कि असल मगफरत किससे होगी, कि जिस शख्स ने अल्लाह के सामने अपने आप को झुका दिया और वह मुखलिस और नेक भी हुआ, फलहू अजरुहू इंदा रब्बिही, तो उसके लिए है उसके रब के पास उसका अजर महफूज हो जाएगा। असल क्राइटेरिया यह है, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, द ओनली एक्सेप्टेबल रिलीजन इन द साइट ऑफ अल्लाह इज इस्लाम। इस्लाम क्या है, टू एक्वायर पीस बाय सबमिटिंग योर विल टू अल्लाह सुबहानहू व तआला, अमन और सलामती क्यामत वाले दिन हासिल करना, अमन में आना अपनी रिजा को अपने रब के हवाले करने के बाद। इस्लाम के दो माने हैं, एक अमन का माना भी है और अमन और सलामती का माना है, और दूसरा है सर तस्लीम खम करना, किसी के सामने जो है उसकी मर्जी को मान लेना और अपने आप को उसके सामने झुका देना। तो ये दोनों चीजें शामिल है। तो ये देखें, जिसने अपने आप को अल्लाह के सामने झुका दिया और वो मुखलिस भी हुआ तो उसके रब के पास उसका अजर महफूज हो गया। इस्लाम जो है ये जरिया है, आज हमें इसी पर फख्र महसूस होना करना चाहिए। और अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह आले इमरान की 102 नंबर आयत के अंदर बिल्कुल क्लियर कट मुसलमानों को इस चीज की तलकीन की है। इसी कॉन्टेक्स्ट में देख ले आप, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिह, ऐ ईमान वालों अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जैसा कि हक है तकवा करने का, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और देखना तुम्हें मौत हरगिज ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुस्लिमून हो, सर तस्लीम खम करने वाले हो, अपने आप को अल्लाह के सामने झुकाने वाले हो, मुसलमान हो। बला मन असलम वजहहु लिल्लाह वहुवा मुहसिनुन फलहु अजरुहु इंदा रब्बिही वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, हां ऐसे लोग होंगे जिनको क्यामत वाले दिन ना तो कोई खौफ होगा और ना उनको कोई गम होगा, जिसने अपना आप अल्लाह के लिए वक्फ कर दिया। और इसका वो ज़र्वा सनाम जो है, जिसको मैं कहता हूं एपेक्स, कुरान पाक में हर टॉपिक का एक ज़र्वा सनाम है, ऊंट की चोट जितना वो कुहान होती है ना, उसको ज़र्वा सनाम कहते हैं अरबी में, तो ऊंट में सबसे ऊंची उसकी कुहान होती है। तो कुरान पाक में भी हर चीज की कुहान है, जैसे मैंने बताया था कि हमारे ईमान की कुहान जो है वो किताल है, जिसको इमैनुअल कांट जो है फिलॉसफी के अंदर अपनी कहता है समम बोनम, हाईएस्ट गुड ऑफ एनीथिंग। तो इस्लाम और ईमान का हाईएस्ट गुड क्या है, कि इंसान अपनी जान अपने रब के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाए। जिहाद का आला तरीन दर्जा किताल,
और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी ख्वाहिश का भी इजहार फरमाया बुखारी और मुस्लिम में कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं अल्लाह की राह में मारा जाऊं फिर जिंदा किया जाऊं, फिर मारा जाऊं फिर जिंदा किया जाऊं, फिर मारा जाऊं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस ख्वाहिश का इजहार किया। और जिसके दिल में शहादत की तमन्ना नहीं है वो तो मुनाफिकत की मौत मरा, ये भी हदीस शरीफ में मौजूद है। तो इसी तरीके से जो समम बोनम है इस्लाम का, वो इस्लाम की जो कोहान है वो तो है किताल। इसी तरीके से जो मुख्तलिफ कोहाने चली हैं इस्लाम की या कई और मामलात में, इखलास की कोहान क्या है, इखलास का समम बोनम क्या है, इसका हाइएस्ट गुड या अपेक्स क्या है, वो सूरतुल अनाम की आयात है। قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम फरमाओ बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना अल्लाह के। तो ये आखिरी दर्जा ये है कि इंसान अपनी सब कुछ चीज अपने रब के लिए कुर्बान कर दे। तो ये समम बोनम। तो इस एतबार से मैं ये समझता हूं कि इंसान को ये जो सूरतुल बकरा के सात यूनिवर्सल ट्रुथ है जो मैं साथ साथ आपको नोट करवाता है, इनको इलादा से हम एक नोट्स बना लें, इसको पढ़ते रहें। ये अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें मौरल लाज अता फरमाए। अब अगला रुकू शुरू हो रहा है उसी बात से जो मैं आपको पहले बता चुका। वकालतिल यहूदु लैसतिन नसारा, और यहूदी कहते हैं कि ईसाइयों की नसारा की कोई बुनियाद ही नहीं है जी, ये तो कोई शय नहीं, ये तो अंग्रेजा की पैदावार ने, अला शयिन किसी भी चीज पर नहीं है वो। वकालत नसारा लैसत यहूदु अला शयिन, और नसारा ये कहते हैं कि यहूदियों की कोई बुनियाद नहीं है। जिस तरह आज भी मुसलमानों में चल रहा है फलां फिरका अंग्रेजों ने बनाया, वो कहते हैं नहीं फलां अंग्रेजों से खाता था कोई फलां, अपने मुंह की बकवासात करते हैं। और अल्लाह ताला फरमाता है वहुम यतलून अल किताब, और हालांकि दोनों ये भी दावा कर रहे हैं कि हम अल्लाह की किताब पढ़ते हैं, पढ़ते अल्लाह की किताब है। अल्लाह की किताब पढ़ के अहले किबला को, मुवाहिदीन को काफिर और मुशरिक कहते हैं। और यहूदों ने सारा भी किताब कहते थे यहूदी के, हमारे पास तौरात है अल्लाह की तरफ से, और कहते थे ईसाइयों की तो कोई बुनियाद ही नहीं है, हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की तरफ नबी बना के भेजे गए थे। और ईसाई कहते हैं यहूदियों की कोई बुनियाद नहीं है, हालांकि वो ईसाई ईसाई नहीं है, क्योंकि इंजील में यह लिखा हुआ है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ये मत समझना मैं कोई नई शरीयत लेके आया हूं, मैं तो उन्हीं 10 कमांडमेंट्स की प्रैक्टिस के लिए, उसकी एग्जीक्यूशन के लिए यहां पर दुनिया में आया हूं, जो कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दी थी। तो मैंने आपको पहले भी बताया था तौरात और इंजील का हिसाब कुरान वाला नहीं है। हमारा जो किताब ये हमारी किताब कुरान है, इसमें तो सिर्फ अल्लाह ताला के फरामीन है, लेकिन जो तौरात और इंजील है वो मिक्सचर है अल्लाह ताला के फरामीन का, उनके नबियों की हदीसों का, और प्लस जो उनके मौलवियों ने खुद से चीजें उसके अंदर डाल दी थी। लिहाजा ये जब मैं बताया ना कि ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं इंजील के अंदर कि मत समझना कि मैं कोई नई शरीयत लेके आया हूं, तो आप सोच रहे होंगे इंजील तो अल्लाह का कलाम है, अल्लाह को कहना चाहिए, तो वो मिक्सचर है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मामला डिफरेंट है, हमारी किताब जो वर्ड बाई वर्ड अल्लाह की तरफ से वही की गई वो अलग है, और अहदीस हमारे पास सही शक्ल में बुखारी और मुस्लिम की फॉर्म में मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। वहुम यतलून अल किताब, और ये दोनों किताब भी पढ़ते हैं। कज़ालिका क़ौल अल्लज़ीना ला यअलमूना मिथ्ल क़ौलिहिम, और इसी तरह की बात उन लोगों ने भी की कि जो कोई बात जानते ही नहीं थे, जो इल्म के बगैर वाले, यानी मुशरिकीन मक्का जिनके पास वो किताब भी नहीं, वो भी यही कहते थे कि फलां किसी चीज पे नहीं, इस चीज की कोई बुनियाद नहीं, मुसलमानों कहते थे बुनियाद नहीं। फल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामति फीमा कानू फीही यख्तलिफून, तो अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन इनके दरमियान फैसला फरमा देगा जिन बातों में वो झगड़ा करते थे। तो आज भी झगड़ा जारी है, आपको पता है ईसाइयों का एक बहुत बड़ा ग्रोह सामने आया प्रोटेस्टेंट्स आज से 250 साल पहले, जिन्होंने इस चीज की आवाज बुलंद की कि भाई तौरात भी तो बनी इसराइल पे नाजिल हुई थी, ओल्ड टेस्टमेंट को भी लेके चलना चाहिए, और उन्होंने ओल्ड टेस्टमेंट की तरफ भी रुजू किया और न्यू टेस्टमेंट इंजील की तरफ भी। तो वक्त के साथ साथ उनमें रेवोल्यूशन इस एतबार से आ रही है, और अल्हम्दुलिल्लाह उनमें से कई लोग हैं जो कि फिर फाइनल टेस्टमेंट को भी मानते हैं, ओल्ड टेस्टमेंट तौरात और वो साहिफ अंबिया इकराम के, न्यू टेस्टमेंट इंजील, और फाइनल टेस्टमेंट जो है ये अल्लाह की किताब है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, इस ज़िक्र याद दहानी को हमने नाजिल किया, हम इसकी हिफाजत करने वाले हैं। आज हमारे पास कसवटी जो है परखने की, जैसे सुनियारों के पास होती है, वो हमारे पास अल्लाह की किताब कुरान है।
तौरात और इंजील की कोई बात भी इससे टकराएगी तो वो हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि तौरात और इंजील जो है वो तारीफ हो चुकी है, वो टेंपर हो चुकी हुई है। अब एक और टॉपिक डिस्कस होने लगा है, तहवील किबला का मजमून शुरू होने का एक तमहीद बनने लगी है। और मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने इन 10 रुकुओं के अंदर बनी इसराइल के ऊपर एक मुकदमा दायर करके फिर एंड पे उनको फैसला सुनाया कि अब तुम्हें 1400 साल से जिस मनसब पे फाइज थे वहां से मसूल करके और नई उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़ा करा किया जा रहा है, और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजपोशी के तौर पर अल्लाह ताला ने तहवील किबला भी कर दी। वो जो उनका बैतुल मकदस किबला था उसको चेंज करके मुसलमानों के लिए किबला जो है वो खानाकाबा शरीफ कर दिया गया। अब उसकी तमहीद बनाई जा रही है, उस कॉन्टेक्स्ट में ये बात हो रही है और किताल की तैयारी मुसलमानों को करवाई जा रही है कि अब गजवे बदर भी आने वाला है। तो गजवे बदर जो है हक और बातिल के दरमियान मुआरका होने वाला था, उससे पहले सूरतुल बकरा के अंदर उसकी तैयारी करवाई जा रही है। मुसलमानों को यह जोश दिलवाया जा रहा है कि जिन लोगों ने अल्लाह के घर से तुम्हें निकाला है ये तो बड़े जालिम लोग हैं। वह मन अजलमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह अन युज़्करा फीहा इस्मुहु, उससे बढ़कर जालिम कौन है जो कि अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह का जिक्र करने से मना कर दे कि वहां पर अल्लाह का नाम लिया जाए। वसा फी खराबिहा, और इस चीज की कोशिश करे कि अल्लाह के घर वीरान हो जाए। यह किया था मुशरिकीन मक्का ने, मुसलमानों को वहां से निकाल दिया, काबे में नमाज नहीं पढ़ने देते थे, मुसलमान मजबूरन हिजरत करके आगे। उलाइका मा काना लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन, इनके लिए तो मुनासिब नहीं था मगर यह कि वो मस्जिदों में दाखिल होते डरते हुए, खुद भी अल्लाह का खौफ करते, मस्जिदों में अल्लाह की याद करते, और जो लोग अल्लाह की याद करने के लिए मस्जिदों में आते हैं उनको मत रोकते। तो अब यहां बड़ी तल्ख बात मैं करने लगा हूं, एक इस्लाम में कोई शख्स भी, चाहे वो मौलवी है, मस्जिद की कमेटी है, किसी भी शख्स को मस्जिद में नमाज पढ़ने से नहीं रोक सकती। ये अक्सर हो जाता है जनाब हमारे जेल में भी, आपको पता है मैं नाम नहीं लेने की कोशिश करता कि जी वो फलां ग्रुप के बंदे इस मस्जिद में आए तो हम हमारे दरवाजे बंद हैं, टांगे तोड़ देंगे, फलां वाले आए तो उनके लिए टांगे तोड़ देंगे, किसने ऊंची आमीन कर दी उसको मस्जिद से बाहर फेंक देंगे, किसी ने रफा दैन के साथ नमाज पढ़ ली उसको मस्जिद से बाहर फेंक देंगे। कोई शख्स अल्लाह के बनाए हुए घर से किसी बंदे को नहीं निकाल सकता, और इससे तल्ख बात यह है कि अल्लाह के घर में कोई बात कुरान और सुन्नत के दायरे के अंदर रहकर करे उसको मौलवी रोक नहीं सकता कि तू मस्जिद में दर्श नहीं दे सकता इस आयत के तहत। और ये मैं आपको चैलेंज देने लगा हूं, इसके खिलाफ कोई बात ले आए, ये कुरान पाक की आयत है, इसके खिलाफ क्या लेके आएंगे, वो शैतान की बात होगी। किसी मस्जिद में 4-5 या 8-10-15-20 लोग बैठ के कुरान पढ़ते हैं या दर्स और तदरीस का सिलसिला करते हैं, मस्जिद कमेटी, मस्जिद का इमाम, कोई उनको उस काम करने से रोक नहीं सकता, इल्ला ये कि वो उनको इंटेलेक्चुअली ये बात इल्मी दलील से साबित कर दे कि आप कुरान और सुन्नत को छोड़ के अपने बुजुर्गों की तालीमात यहां दे रहे हैं, वो अलग बात है। लेकिन अगर कुरान पढ़ा जा रहा है, सही बुखारी सही मुस्लिम पढ़ी जा रही है और हक बात बयान की जा रही है, कोई मौलवी अथॉरिटी नहीं रखता रोके। ये तो हमारा अब एक समझे सोशल या एथिकल बैरियर है कि हम लिहाज करते हैं, और इस वजह से हम यहां इधर 70-80 बंदे आके यहां बैठ जाते हैं इतने शहर के दूसरे कोने में मस्जिदें छोड़ के, वरना अगर फितना करना हो तो इस आयत के तहत मस्जिद के अंदर दर्श करने से कोई नहीं रोक सकता। ये करना बड़ा आसान है लेकिन वो हिकमत अमली के तहत, जैसे कि बुखारी और मुस्लिम में हदीस मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हतीम को खाने काबे में शामिल नहीं किया था इस डर से कि लोग नए नए इस्लाम की तरफ आए थे, और हालांकि इब्राहिम अलैहि सलाम ने जो खाना काबा तामीर किया था उसमें हतीम भी शामिल था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदा आयशा को कहा कि मेरी ख्वाहिश है, ये बुखारी और मुस्लिम में, कि मैं हतीम को खाने काबे में दाखिल कर दूं, लेकिन तेरी कौम नई नई जो है जाहिलियत छोड़ के यहां इस तरफ आई इस्लाम की तरफ, कहीं ऐसा ना हो कि वो दोबारा फिर इस चीज से उनकी जाहिलियत की जो रसूमात है या उनका जो उसमें जो ख्वाहिशात थी वो भड़क उठे और वो इस्लाम को छोड़ दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हतीम को बाहर रहने दिया, आज तक हतीम बाहर ही है, वो जो छोटी सी दीवार बनी हुई है रुकने यमानी और हजरे असवद वाली दीवार के बिल्कुल अपोजिट साइड पे, बाबुल फतह और बाबुल उमरा के दरमियान में, उसको हतीम कहते हैं। तो ये फितने से बचने के लिए ये है कि फितना नहीं खड़ा करना चाहिए। लहुम फिद दुनिया खिज़्युन वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, ऐसे लोगों के लिए दुनिया में भी जिल्लत है
और आखिरत में उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। किन लोगों के लिए? जो मस्जिदों में अल्लाह के जिक्र से रोकते हैं। और सबसे बड़ा जिक्र क्या है? प्रैक्टिकल जिक्र नमाज और दरसो तदरीस के एतबार से कुरान पाक। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून फ़ज़क्किर बिल कुरान मन यख़ाफ़ु वईद। और इस कुरान के जरिए तबलीग करो जो अल्लाह का खौफ रखता है। तो कुरान का दर्श देने से, सुन्नत का दर्श देने से, नमाज पढ़ने से कोई मौलवी, कोई कमेटी किसी बंदे को रोक नहीं सकती। ये कुरान पाक का वाज़ह फैसला है। अब ये हमारे एथिकल बैरियर्स हैं वो अलहदा बात है। वलिल्लाहि अल-मशरिक वल-मग़रिब। अब वो तमहीद जो है मजीद आगे की तरफ रुख करने लगी है कि अल्लाह ही के लिए है मशरिक और मग़रिब। यानी अल्लाह तबारक व ताला चाहे मशरिक की तरफ मुंह करो या मग़रिब की तरफ मुंह करो, आगे भी आएगा, ये कोई नेकी नहीं है कि मशरिक की तरफ ही मुंह करना है। ये तो अल्लाह तबारक व ताला ने यूनिटी के तौर पर मुसलमानों को किबला अता फरमाया। वरना यह नहीं है कि जिस तरफ हम काबे की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं अल्लाह ताला उस रुख पे मौजूद है। अल्लाह ताला तो अपनी शान के लायक अपने अर्श पर मुस्तवी है और अपने इल्म कुदरत के एतबार से कायनात के जर्रे जर्रे में उसका इल्म उसको मुहित किए हुए है। और आज मैं एक टेक्निकल बात भी बता दूं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही बुखारी में, सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 1199 नंबर हदीस जो है किताबुस्सलाह चैप्टर में, कि वो एक लौंडी पेश की गई, एक सहाबी ने उनको पेश किया मुआविया बिन हकम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कि मैं इसको आजाद करना चाहता हूं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका इंटरव्यू लिया और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे दो बातें पूछी। पहली बात, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहां है? तो उसने कहा कि फिस समा, अल्लाह ताला आसमानों में है। फिर दूसरी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि मैं कौन हूं, तो उसने फिर अर्ज किया कि आप अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको आजाद कर दो, हिया मुमिनतुन, ये मोमिना है, इन्नहा मुमिनतुन, ये मोमिना है। तो अब जब हम आसमान की तरफ इशारा करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला आसमानों में है, तो आसमान सिर्फ ऊपर नहीं है, आसमान तो इधर भी है, आसमान इधर भी है। और आज हमें साइंटिफिक फैक्ट से ये बात पता चली कि ये जमीन है, इसके चारों तरफ आसमान है। लिहाजा अगर कोई उंगली से यूं भी इशारा करता है तो अल्लाह वहां भी है, यूं इशारा करता है तो अल्लाह वहां भी है, क्योंकि आसमान यहां भी है। जमीन और आसमान आप देखें ना, चारों तरफ से छतरी है ना आसमान की जमीन के। इस वक्त जो अमेरिका में है बंदा, बिल्कुल हमारे कदमों के नीचे अमेरिका है। अमेरिका वाला जब आसमान की तरफ इशारा करेगा तो वो नीचे की तरफ इशारा होगा, हम आसमान की तरफ इशारा करेंगे ऊपर की तरफ होगा। लिहाजा ये जो अल्लाह ताला के अर्श पे मुस्तवी होने के बारे में बाज लोग, जो जाहिल लोग हैं, उलमा की नहीं मैं बात करता, वो गुलू करते हैं कि वो कहते हैं कि बस ऊपर ही कहना है अल्लाह ताला ऊपर है, तो वो अपनी जगह हदीस के अल्फाज में तो बिल्कुल दुरुस्त है। वरना अगर ये कुरान पाक के कॉन्टेक्स्ट में ये बात देखी जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अल्लाह तबारक व ताला इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, ऊपर भी है, नीचे भी है, क्योंकि आसमान तो चारों तरफ मौजूद है। तो ये इस कॉन्टेक्स्ट में लेके चले, वलिल्लाहिल मशरिक वल मग़रिब, मशरिक और मग़रिब अल्लाह का है। अलबत्ता जो वहदतुल वजूद का सूफिया का अकीदा है कि अल्लाह ताला कायनात के जर्रे जर्रे में मौजूद है, वो शिर्क और कुफर है। अल्लाह अपनी मखलूक से अलग, जमीन से अलग, अपने अर्श पर मुस्तवी है सातों आसमानों के ऊपर, लेकिन वो मैंने बताया कि वो तो चारों तरफ आसमान है, अर्श भी जो है वो स्फेरिकल शेप के अंदर, क्योंकि आसमान भी स्फेरिकल शेप के अंदर। फअइनमा तवल्लू फथम्मा वजहुल्लाह, तो तुम जहां कहीं भी रुख करोगे अल्लाह की जात को वहीं पाओगे, तुम अल्लाह का चेहरा वहीं पर होगा, ये चेहरा अल्लाह ताला का, इसको अपने चेहरे पे कयास नहीं करना, जैसा कि उसकी शान के लायक है। तो चाहे मेरा मुंह उधर है अल्लाह मेरे सामने है, चाहे मेरा मुंह नीचे है अल्लाह मेरे सामने है, चाहे मेरा मुंह ऊपर है अल्लाह मेरे सामने है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला अपने अर्श पर मुस्तवी है। और मैंने बताया कि आसमान भी सारी तरफ है, लिहाजा अमरीका वाला यहां इशारा करेगा, इधर वाला उधर इशारा करेगा, इधर वाला, तो जमीन तो गोल है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसको कंक्लूड क्या किया है, इन्नल्लाह वासिउन अलीम, बेशक अल्लाह ताला वुसत वाला और इल्म वाला है। अल्लाह ताला का इल्म हर चीज को मुहित है। यहां भी इल्म की ब्रैकेट लगा के उस बातिल नजरियत का रद्द किया गया है कि जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ताला इंसान में भी मौजूद है, बंदरों में भी, नऊज़ बिल्लाह, दरख्तों में, पहाड़ों में, नहीं, अल्लाह ताला अपने अर्श पर है। हाँ, अपने इल्म और कुदरत के एतबार से कायनात के जर्रे जर्रे को उसके इल्म ने, उसके इल्म की वुसत ने घेर।
وقال اتخذ اللہ ولدا, اور یہ کہتے ہیں اللہ نے بیٹا جنا ہے, نعوذ باللہ. عیسائی کہتے تھے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, یہودی کہتے تھے عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, اور مشرکین کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں. بل لہ ما فی السماوات والارض, نہیں بلکہ اللہ ہی, سبحانہ پاک ہے وہ, اللہ تعالیٰ اس چیز سے پاک ہے کہ اس کی کوئی اولاد ہو. بل لہ ما فی السماوات والارض, بلکہ اسی کی ملکیت ہے ہر چیز جو کہ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. اس کے اوپر میں نے تھوڑی سی گفتگو کرنی ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹا ٹھہرانا, یہ اللہ تعالیٰ کو بہت بڑی گالی ہے. جیسے میں نے بتایا وہ ایمانوئل کانٹ کی فلسفی میں جو سمم بونم, اس کا سمم بونم جو ہے, جو قرآن پاکس میں ذروہ سنام اور ایپیکس آیا, وہ ہے سورہ مریم کی آیت نمبر 89, 90, 91, 92. وہاں اس ٹاپک کو ایڈریس کیا گیا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹا جنا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں رحمان کا کوئی بیٹا ہے, تو وہ اللہ کو اتنی سخت بات, اتنی بڑی گالی دے رہے ہیں, قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے, زمین شک ہو جائے, اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر ان پر گر پڑے. ان دعوا للرحمن ولدا, کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا تجویز کیا. یہ سب سے سخت الفاظ ہیں اس کانٹیکسٹ میں, سورہ مریم میں آتے ہیں. ان دعوا للرحمن ولدا, کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا جنا, رحمان کے لیے بیٹے کا عقیدہ گھڑ لیا. اب یہاں پہ میں آج کے اعتبار سے ایک عقیدے کو بھی ایڈریس کر دوں. ہمارے اس سب کانٹیننٹ کے اندر, اور ضرور مطلب اس کو تو میں ایڈریس کرنا یہاں پر انصاف کا تقاضا سمجھتا ہوں, میں بھی خود اس سسٹم کا حصہ رہا ہوں اپنی زندگی کے 31 سال, کہ ہمارے جو بریلوی بھائی ہیں ان کے اندر یہ جو درود شریف کا سیگا الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھنے سے ہمیں کوئی چڑ نہیں ہے. اگر کوئی قبر رسول پہ پڑھتا ہے, ہم خود بھی پڑھتے ہیں, اور وہ میں نے آپ کو بتایا کہ المصنف ابن ابی شیبہ جو 38,000 احادیث اور آثار کا مجموعہ ہے, سب سے بڑی حدیث اور آثار کی کتاب ہے, جو امام بخاری اور امام مسلم کے استاد ہیں امام ابن ابی شیبہ, جن سے امام مسلم نے 1500 حدیثیں لی ہیں صحیح مسلم میں. تو انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق المصنف ابن ابی شیبہ میں کتاب الجنائز چیپٹر میں 11,793 نمبر اثر موجود ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی قبر رسول پر حاضر ہوتے تھے تو پہلے مسجد نبی میں 2 رکعت نفل پڑھتے تھے, اس کے بعد قبر رسول پر آ کے کہتے تھے السلام علیک یا رسول اللہ. تو یہ دروشی وہاں پر پڑھنا صحابہ کرام سے ثابت ہے, اس پہ اجماع ہے, کوئی اختلاف نہیں ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں سے پڑھنے کو ہم شرک نہیں کہتے, ہم زیادہ سے زیادہ یہ کہتے ہیں یہ ثابت کوئی نہیں ہے. کیوں کہ مسجد میں جانے کی جو دعا ہے وہ ٹوائلٹ میں جاتے وقت نہیں پڑھ سکتے, ٹوائلٹ میں جانے کی دعا مسجد میں جاتے وقت نہیں پڑھ سکتے. اسی طریقے سے یہاں پڑھنے کے لیے جو درود شریف تعلیم فرمایا ہے وہ نماز میں ہم پڑھتے ہیں, درود ابراہیمی بھی, اور السلام علیکم ایو النبی, السلام علیکم ایو النبی, اور السلام علیکم یا نبی اللہ, میں کوئی فرق نہیں ترجمے میں. تو اگر ہمیں یا سے ہی چڑ ہو تو ہم نماز میں بھی نہ پڑھیں. اور بخاری اور مسلم میں حدیث موجود ہے, متفق علیہ حدیث ہے تشہد کے چیپٹر میں, کہ جو کوئی السلام علیکم ایو النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین پڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کا سلام پہنچا دیتا ہے زمین و آسمان میں جہاں بھی کوئی نیک مخلوق موجود ہے. ہم جب نماز میں سلام پڑھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک ہمارا سلام پہنچ جاتا ہے, تب ہم کہتے ہیں السلام علیکم ایو النبی, اے اللہ کے نبی آپ پر سلام ہو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے موجود ہوتے ہیں, بلکہ یہ مخاطب کا صیغہ ہے کہ ہم مخاطب کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ یہ خطاب وہاں تک پہنچا دیتا ہے. تو قبر رسول پہ جا کے پڑھنا بھی السلام علیکم یا رسول اللہ جائز ہے, لیکن السلام علیکم یا نور من نور اللہ, معذرت کے ساتھ یہ عقیدہ کسی نہ کسی درجے میں بالکل اس عقیدے کے قریب چلا جاتا ہے جو یہاں پر ایڈریس ہو رہا ہے, کہ یہ کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹا جنا. مجھے پتا ہے کہ مسلمانوں میں کوئی ایسا گروہ نہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بیٹا مانتا ہو, لیکن بیٹا کیا ہوتا ہے, پارٹ ہوتا ہے اپنے باپ کا, لم یلد ولم یولد, نہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو جنا, نہ اللہ میں سے کوئی نکلا, نہ اللہ کسی میں سے نکلا. اگر صحیح لفظی ترجمہ کیا جائے بیٹا کیا ہوتا ہے, باپ کی منی سے ماں کے رحم میں منتقل ہوتا ہے, باپ کا وہ جز ہوتا ہے. تو ولد جز ہے
जूज होता है। अब कोई अल्लाह का बेटा ना माने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, यकीनन कोई नहीं मानता, लेकिन नूरुम मिन नूरिल्लाह, के अल्लाह के नूर में से नूर निकला। अब ये एक मेंटल पिक्चर पेश की जा रही है कि अल्लाह के नूर में से नूर निकला। अब चाहे इसको मखलूक कहें इस बात को कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मखलूक समझते हैं, लेकिन उनकी तसल्ली ना हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो टाइटल सही अहदीस से कुरान से साबित हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन है, कोई शक ही नहीं है, इमामुल अंबिया वल मुरसलीन है, कोई शक ही नहीं है, इमाम कायनात है, इमाम आजम है, शफीउल मुज़निबीन है, रहमतुल आलमीन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात भी नसीब फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान इतनी कुरान हदीस में मौजूद है, किसी की इससे तसल्ली नहीं हो रही, और वो जानबूझ के अब चाहता है कि मैं वो शान आपके साथ मंसूब करूं कि जिससे शिर्क लाजिम आए, तो मैं उसको ये कहूंगा कि भाई आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी गुस्ताखी कर रहे हो, अल्लाह की भी गुस्ताखी कर रहे हो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वसीयत की मुखालफत कर रहे हो जो हमने रसूलुल्लाह की आखिरी वसीयतों में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई एक वसीयतें जो है वो इसमें भी दर्ज की, और वो जो पंफलेट है अंधाधुंध पैरवी का अंजाम, उसके अंदर यह हदीस मौजूद है सही बुखारी किताबुल हुदूद चैप्टर में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखना मेरी शान को उस तरह बुलंद ना करना जिस तरह निसारा यानी ईसाइयों ने ईसा बिन मरियम की शान को बुलंद कर दिया था। मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल हूं, मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल ही कहना। अल्हम्दुलिल्लाह हम नमाज में ही कहते हैं अब्दुहु व रसूलुहु, मोहम्मद अल्लाह के बंदे हैं और उसके रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन नमाज से बाहर निकल के नूर मिन नूरिल्लाह का अकीदा घड़ लेते हैं। इसमें एक हदीस मौजूद है मुसन्नफ इब्ने जो मुसन्नफ अब्दुल रजाक के अंदर एक हदीस जो ये कहते हैं, जो अभी नुस्खा इन्होंने दरियाफ्त किया है, जो कि दुनिया की किसी भी नुस्खे के साथ मैच नहीं करता। अल्लाह ताला ने इस दीन की हिफाजत करनी है। अब सही बुखारी का कोई बंदा पुराना सा नुस्खा उठा के ले आए और कहे ये बुखारी का नुस्खा है, और आज की जो जिस बुखारी पे पूरी दुनिया के मुसलमान एग्री हैं उससे वो टकराता हो नुस्खा, तो वो बुखारी कैसे चल सकती है? तो जिस तरह आप अफ्रीका में एक मुसलमान सूरह इखलास पढ़ता है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, इंडोनेशिया का मुसलमान भी सूरह इखलास यही पढ़ता है। इजमा जो है बुखारी मुस्लिम में भी इजमा है। हदीस की नंबरिंग में इख्तलाफ हो सकता है, कोई बंदा लंबी हदीस को दो नंबर दे दे, कोई एक नंबर दे दे, लेकिन बुखारी के जो दो गत्तों के दरमियान जो कुछ लिखा हुआ है, चाहे अफ्रीका की बुखारी है, पाकिस्तान की बुखारी है, इंडिया की है, बरेलवी की, दोबंदी की, अल हदीस की, किसकी भी है, नंबरिंग का फर्क हो सकता है, लेकिन वो हदीस जो बुखारी में मौजूद है वो सारों की बुखारी में मौजूद होगी। किसी में 395 नंबर होगी, किसी में 396, और मैं डिटेल से पहले भी बताता रहा हूं नंबरिंग का इख्तलाफ क्यों है, वो यहां बताने की जरूरत नहीं। लेकिन इन्होंने मुसन्नफ अब्दुल रजाक का एक नुस्खा जो है वो निकाला है, पता नहीं अफगानिस्तान इस साइड से, और कहते हैं जी ये इसका कदीम तो नुस्खा है जो दुनिया में किसी भी नुस्खे के साथ मैच नहीं करता। उसमें यह हदीस मौजूद है कि हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज को पैदा किया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया कि इन अल्लाह ताला ने, बेशक अल्लाह ताला ने पैदा किया तेरे नबी के नूर को अपने नूर में से, मिन नूर ही, हर चीज से पहले, खलक कबल अशिया नूर नबी का मिन नूर ही। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुहद्दिसीन के मैदान में यह सिक्का नहीं चल सकता। कल कोई उठा के बुखारी का नुस्खा ले आए और लिखे जी बुखारी में तो नमाज का यह तरीका लिखा हुआ है कि आप नाफ के नीचे हाथ बांधें, तो जाहिर अल्लाह ने तो अपने दीन की हिफाजत करनी है। बुखारी में तो वही लिखा हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हुक्म दिया जाता था। सही बुखारी में किताबुस सलाह वाला जो पोर्शन है उसके अंदर ये चीज लिखी हुई है किताबुल अजान में, कि नबी सल्लम के जमाने में हुक्म दिया जाता था कि दाएं हाथ को बाईं जिरा पर रखें। ये सीने में बांधना, नाप के नीचे बांधना, इस झगड़े को छोड़ दें, ये दाया हाथ बाईं जिरा पर रखना है, और जिरा अरबी में कहते हैं इस दरमियानी उंगली से लेकर कोहनी तक को पूरी जिरा के ऊपर हाथ रखना है, एक जुज के ऊपर नहीं, पूरी जिरा के ऊपर। तो अब इस हदीस के मुकाबले में कोई और ज़ईफ हदीस ला के या कोई मनगढ़ंत हदीस ला के डाल देगा तो अल्लाह तबारक व तआला अपने दीन की हिफाजत करने वाले। लिहाजा ये हदीस मुसन्नफ अब्दुल रजाक का जो नुस्खा दरियाफ्त किया इन लोगों ने, वो नुस्खा दुनिया के किसी नुस्खे के साथ मैच नहीं करता, लिहाजा वो मुहद्दिसीन की नजर में वो एक्सेप्टेबल नहीं है नुस्खा। और वरना ये चीज होती तो ये कुरान हदीस में इतना इंपॉर्टेंट